मैं सब कुछ याद रखता हूँ जो तुम भूल जाते हो। मुझे 3 दिन हो गए, अब कोई नहीं खाएगा। मैं भी खराब होने वाला हूँ। परफेक्ट, अब मेरी बारी है। तुम फ्रिज में रख के भूल जाते हो और मैं ग्रो करता हूँ। मतलब हम सेफ नहीं है? ओह नो, मैं तो बिना चेक किए खा लेता हूँ और फिर मैं सफर करता हूँ। मैं सेफ हूँ, लेकिन तुम्हारी आदत नहीं। फ्रिज चेक करते हो या नहीं? सच बोलो।